अस्सलामुअलैकुम। सिटी न्यूज़ 021 के साथ मैं हूं शारवीन। आज के हेल्थ एंड टिप सेक्शन में हम स्नोरिंग के इलाज के लिए होम रेमेडीज बताएंगे। फर्स्ट रेमेडी, एक ग्लास हल्के गर्म पानी में 1 टेबलस्पून शहद मिलाएं। इसे रोजाना रात को सोने से पहले पीना चाहिए। जल्द ही खराटों में आराम मिलेगा। सेकंड रेमेडी, 1 ग्लास गर्म दूध में 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर शामिल करें। इसे रोजाना रात को सोने से पहले पिएं। इससे कुछ ही दिनों में खराटों में आराम मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। लाइक करें और हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मजीद यूजफुल हेल्थ टिप्स के लिए देखते रहें सिटी न्यूज़ 021।